गुड मॉर्निंग माय लव, मेरा बुड्डू गुडू कुछ कर दो। हाँ भाई, तू चाहिए अपने हीतल पे बैठा है। लॉकी, खाना खा लेना बेटू। ये चौंकी बड़ा चौकी है, सारा खाना खा जाता है खाऊ। निशा, ये अभी खोल मत। नहीं नहीं नहीं, बहुत हवा है अभी, मत खोलो। आराम से जब धूप आएगी तब जाएंगे बाहर। अभी तो बच्चे में जवान है, जवान छोटे छोटे।